अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं शाइस्ता और आप देख रहे हो इनायस किचन। आज मैं बनाने जा रही हूं खोवा पेड़ा, जो बहुत आसानी से बहुत जल्दी बन जाएगा। तो चलिए उसे बनाते हैं। खोवा पेड़ा बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कढ़ाई ली है। उसमें हम 1 चम्मच भर के देसी घी डालेंगे। इसे हम गरम करके लेंगे। घी के अंदर हम खोवा डालेंगे। खोवा 200 ग्राम है। खोए को हम 5 मिनट ही भूनेंगे। हमें इसे ज्यादा नहीं भूनना, बस हमें इसे 5 मिनट तक ही भूनना है। इसे हम स्लो आंच पे ही भून रहे हैं और ये अच्छे से भुन गया है। अब उसके अंदर हम ये कार्डमम एसेंस डालेंगे। आप इसकी जगह इलायची पाउडर भी डाल सकते हो, थोड़ा ही डालेंगे। अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे 2 मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। देखिए, खोए को मैंने 2 मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था। इसे हमें बस हल्का ठंडा होने देना है, बहुत ज्यादा ठंडा नहीं करना है। अब इसमें हम पिसी हुई शक्कर डालेंगे। शक्कर मैंने 80 ग्राम्स लिया हुआ है, इसे डालेंगे। आप खड़ी शक्कर मत डालिएगा, पिसी हुई शक्कर डालिएगा। और इसे अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसको बनाएंगे। देखिए, खोए को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया था और ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसे पेड़ा तैयार करके लेंगे। ऐसे ही छोटा छोटा ही तैयार करना है। हाथ में थोड़ा सा घी लगा लीजिए। इसे हल्का सा इस तरीके से दबा देंगे और इसमें हम पिस्ता इस तरीके से लगा के लेंगे। ऐसे ही छोटा छोटा हम तैयार करते जाएंगे। देखिए, हमारा खोवा पेड़ा बनकर तैयार है और सिर्फ 2 या 3 सामान में मिलके बना है और ये मार्केट से कहीं ज्यादा टेस्टी बना हुआ है। तो इस रेसिपी को आप जरूर ट्राई करिए। ये आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक करिए, कमेंट करिए, हमारे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। और अगर आप नए हो तो 1 टाइम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज।